हे हाय एवरीवन एंड हियर आई एम रेडी टू गो। जैसे ही मैं जाने लगी इट वॉज रेनिंग आउटसाइड, देन मुझे अम्ब्रेला कैरी करके जाना पड़ा एंड आई हेट इट। और पूरे रास्ते इतनी तेज़ बारिश आ रही थी ना, पानी बह रहा था जगह जगह से लिटरली। बट मेरा जाना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। दिन में पहुंची RKMV चौक और फटाफट से गई फिर कॉलेज, कॉज इट वॉज माई एग्ज़ाम टुडे एंड आई वॉज लेट। फटाफट से रूम नंबर 4 ढूंढा और आई नोटिस कि ऑलमोस्ट सभी आ चुके थे। और आफ्टर एग्ज़ाम मुझे मिले सप्पू और सर, ये दोनों बहुत खुश थे। इनका एग्ज़ाम काफ़ी अच्छा हुआ था। और मेरी दोस्त मिली, शी वॉज लाइक मैं सुंदर तो आ रही हूँ ना। एंड देन मैंने अपने दोस्तों को बाय बाय बोला और वापसी चल पड़ी। और मुझे लगा वेदर के साथ मोमोज़ खाना तो बनता है। इट वॉज डिलीशियस। देन आई वॉज गोइंग बैक टू द रूम एंड आई वॉज ऑल अलोन इंजॉइंग माई ओन कंपनी। एंड पूरे रास्ते फॉग हो रखा था, बड़ा अच्छा लग रहा था बट मुझसे चला नहीं जा रहा था। फिर मैं रूम आई एंड आई वॉज टायर्ड एंड स्लीपी और मुझे लगा अब सो जाना चाहिए। दिन में सो गई।